फ्रेंड्स, बैगन की सब्ज़ी इस तरह से बना कर के खाएंगे तो गारंटी है मछली खाने वाले बिल्कुल मछली खाना छोड़ देंगे। ये बैगन को अच्छी से तरीके से धुल लेने के बाद में इस तरह से काट लेंगे, दोनों तरफ से जुड़े रहने देंगे और ये हल्दी और नमक मिला कर के इसमें थोड़ा ऊपर से गार्निश कर देंगे जो अंदर तक हल्दी हो जाए और पीलापन ना जाए। इसमें सारे प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट बना लिया। अब ये गरम तेल में डाल करके इनको फ्राई कर लेंगे बैगन को। और वीडियो पूरा रिलेटेड आ चुका फ्रेंड्स, तो जाकर के उसमें देखिए और मैं इसमें लगा भी दूंगी, तो इसमें देखिए कि कैसे बनाए। इसमें मेथी और डाल करके तेज़पत्ता को अच्छे से भुना, पूरे मसाले उसमें भी दिखाए गए। अब इच्छा अनुसार आप मसाले ऐड कर लीजिए। अब इसमें टमाटर डाल करके ग्रेवी अपने हिसाब से बना लीजिए। बनाने के बाद में फ्रेंड्स तो अब इसमें बाद में डाल दीजिए, ज़्यादा देर पकाइएगा नहीं क्योंकि 80% तो पहले से ही कुक हो गए हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।